थैंक थैंक यू यू मोहन, गुड गुड आफ्टरनून आफ्टरनून फ्रेंड्स, एंड व्हाट अ लवली डे इट इज. द सोलर इक्लिप्स इज देयर एंड पीपल आर स्टेइंग बैक होम एंजॉयिंग. सम पीपल आर ट्राइंग टू हैव अ व्यू ऑफ द लवली सन, द रिंग बेसिकली. एंड आई वेलकम यू ऑल ऑन बिहाफ ऑफ प्रोटोपिकल एज वेल एज घर ऑफिस ऑल्सो हु आर आर पार्टनर्स. एंड दिस सेशन इज ऑल अबाउट नोइंग मोर. और नोइंग नेक्स्ट के साथ साथ में हम इसमें से अपनी इनकम कैसे और जनरेट कर सकती है, कैसे बना सकते हैं. बिफोर वी स्टार्ट ऑन, आई वुड रिक्वेस्ट आवर प्रेजिडेंट मिस्टर सुभाष आर्या टू स्पीक अ फ्यू वर्ड्स सो दैट आई कैन टेक इट बैक फ्रॉम हिम एंड विल स्टार्ट द प्रेजेंटेशन. ओवर टू मिस्टर सुभाष आर्या, प्लीज. थैंक यू रोहित. एम आई ऑडिबल टू एवरी वन? सर ओके. थैंक्स रोहित. आई थिंक इट्स अ वंडरफुल to be associated with such a vibrant group of people. I welcome all of you, because last time I saw that we were around 25 or 30 people. I wish to see that this sea moving up, and we swell up to around a lakh of members all over the country. Now, what is prototypical? I think Rohit will take you through when we discuss that what is the agenda, but the vision is that we are providing one stop shop or a destination to provide all services which are related to real estate. What is that? I mean, if, for example, there is one say gentleman who is a designer. Okay, he's a designer. Now, he may be a designer in a very, very small location. We will provide him a platform to work in a bigger say platform. Probably a person from Northeast would be working through us on a project in Bombay. That is what the unique thing which we are going to provide them. Plus, there are many more things. For example, you do not know that right from the concept, building, and providing the service, there are so many elements which are required, maybe government, non-government, material, expertise, that is under one umbrella only. So I think I'm very, very happy to be associated. Rohit, Sandy, I think my old friend Tarun, I really, I mean, like the way you had presented a few things to me a couple of days back, I'm sure that we are, I mean, there to make a presence felt in the entire market. And it is not possible if we are not there with you all. So I think I welcome you all, and I request all of you to bring more and more associates, because this is not only for one who is listening to what, it is an opportunity for everyone. It is the opportunity for every that enthusiastic person, or he may be a boy, he may be a lady, he may be a retired person. Any person who is willing to invest his time, not money, invest his time, will have an opportunity from us. So I welcome you all once again. Thanks, Rohit, for inviting Thank me. Thank you, sir. I give the dice back to you. Please take us, the group, with the wonderful opportunity which has been created by us. Thank you. Thank you so much, Mr. Arya. Lovely to have you here in the meeting. Good evening once again. So let me take it through what Prototypical is all about. Prototypical, ये एक नाम अपने आप में ही ऐसा है कि लोग कहते हैं यार ये नाम का मतलब क्या है. तो prototypical is something which is to do with uniqueness, some rare uniqueness, new idea, new formation. It is about a new creation altogether. So what we do is, in prototypical, we create new, we convert new ideas into reality, which is real estate. So this is how the name came into the picture. One second. What does prototypical do? Pioneering the real estate sector by offering end-to-end solutions. Your government ho, compliance ho, project ho, conceiving, executing, delivering. Ab aap dekhiye, main kahan se aapko lekar ke aa raha hu. प्रोटोटिपिकल क्या करता है? रियल एस्टेट सेक्टर का, रियल एस्टेट सेक्टर को किसी को बोलते हुए रियल एस्टेट में मैं काम करता हूं, आप पूछते हो क्या काम करते हो,
तो पूछता है भाई मैं तो प्रॉपर्टी खरीदता हूं और प्रॉपर्टी बेचता हूं, तो हम ये प्रॉपर्टी खरीदना और बेचना इससे बाहर अपना अरीना देख रहे हैं, हम उस अपना ब्रॉडर पिक्चर देख रहे हैं कि ये बाइंग एंड सेलिंग से हटके हम रियल एस्टेट में क्या कर सकते हैं और आप क्या कर सकते हो। सो हमारा एक कंसोर्टियम है बेसिकली, और ये कंसोर्टियम एक एक्सपर्ट का है। अगर आप इसके एनालिसिस करोगे कोई रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट के लिए, अगर कोई भी रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट अगर किसी को करना है तो उसको 25 डिफरेंट वर्टिकल्स से हेल्प लेनी पड़ती है, उनसे काम निकलवाना पड़ता है, और 25 वर्टिकल्स में कम से कम 125 डिफरेंट वर्क हैं जिसको आप एक तरफ से वो तार जोड़ के देन यू कल्मिनेट इनटू वन प्रोजेक्ट दैट एंड्स अप इन कंप्लीटिंग वन प्रोजेक्ट। और रियल एस्टेट में हम क्या करते हैं, कोई बोलते हैं मैं तो रियल एस्टेट का काम करता हूं, तो हमारे दिमाग में आता अच्छा ये तो बाइंग और सेलिंग का काम करता होगा, प्रॉपर्टी खरीदता होगा, प्रॉपर्टी बेचता होगा, ब्रोकर होगा, दलाल होगा, दीज आर द वर्ड्स विच बीइंग यूज्ड। मगर आप मुझे एक बात बताइए, अगर आप लोगों को रियल एस्टेट के बारे में सब कुछ पता है, आप बाइंग एंड सेलिंग करते हो, आप मार्केट में रहते हो, आपको रियल एस्टेट के बारे में सब चीज पता है, मगर आप फिर सिर्फ बाइंग एंड सेलिंग क्यों करते हो, आप सिर्फ रेंटल ऑफ लीज ऑफ प्रॉपर्टी क्यों करते हो, आप बाकी चीजें क्यों करते नहीं करते हो? तो ये एक कारण वी विल एनालाइज कि आप लोग क्यों नहीं करते हो। तो अगर इस चीज का प्रॉब्लम का हम लोग सोल्यूशन दे दें कि आपके पास मार्केट भी है, आपके पास नॉलेज भी है, आपको पता है ये चीज मार्केट में बिकती है, मगर आप बेच नहीं पा रहे हो क्योंकि आपके पास प्लेटफॉर्म नहीं है, तो अगर हम ये प्लेटफॉर्म क्रिएट करके आपको दें तो कैसा हो, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। सो हम क्या करते हैं सर, हम एक ने बुके बनाया, वी मेक ए बुके ऑफ प्रोडक्ट एंड सर्विसेज, उसमें से जो पिक एंड चूज, कोई भी क्लाइंट उसको लेकर के पिक एंड चूज करके वो यूज कर सकता है या वो फैसिलिटी ले सकता है। हम फैसिलिटेट करते हैं एक्चुअली हमारे रियल एस्टेट एजेंट्स के, हमारे रियल एस्टेट ब्रोकर्स के, टू अर्न मोर फ्रॉम देयर ओन द टाइम स्पेंड इन ए पर्टिकुलर जियोग्राफिक लोकेशन में। आप अपना इनकम को इंक्रीज कैसे कर सकते हो, वॉट वी हैव फॉर यू, वी मेक यू एज ए प्रीमियम प्रोटो कोलोबरेटर। हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ अम्ब्रेला में जुड़े, उस जुड़ने का ऐसा कुछ नहीं है कि आपसे हम कोई इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं, आपको बोल रहे हैं आप ये दुकान खोलो, हम आपको एक दुकान बना करके दे रहे हैं आपके पास में। हम ये कह रहे हैं कि ये कंसोर्टियम को आप जोड़े जुड़े इसके साथ में, प्रीमियम प्रोटो कोलेबोरेटर बने और अपने बिजनेस को अपने इस हैंडसेट पे ले लें, वो कैसा है हम आगे बात करेंगे। नाउ एक पीपीसी कौन है, प्रीमियम प्रोटो कोलेबोरेटर इज अ पार्टनर विद प्रोटोटिपिकल, वो हमारा एक पार्टनर है जिसको हम एक्सेस देते हैं हमारे प्रोडक्ट और सर्विसेज को लेकर के, वो बाजार में उतर सकता है उसको बेचने के लिए। आज मैं क्या करता था, एक मेरे पास प्रॉपर्टी थी, एक मेरे पास वो प्रॉपर्टी था, मैंने खरीदा था, मैंने किसी को बेचता था, हम इस अरीना से उसको बाहर निकाल करके एक प्रोडक्ट का रेंज बना करके दे रहे, जिसको एक हम आईटी और टेक्नोलॉजी के साथ सपोर्ट करके चलेंगे। देखिए आज बिकॉज ऑफ दिस कोविड प्रॉब्लम हम आपस में मिल तो नहीं सकते, हम कोई गेट टुगेदर नहीं कर सकते, हम एक ऐसी मीटिंग नहीं कर सकते जहां पे 400-500 आदमी आकर के हमारे सुन सके, एनालाइज कर सकते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। मगर देखिए टेक्नोलॉजी ने ही ये प्रूफ कराया है और टेक्नोलॉजी हमारे को सपोर्ट कराया है कि आज हम लोग 60-70-100 लोग यहाँ पे आपस में बातें कर रहे हैं, एक बातें सुन रहे हैं और एक दूसरे को देख पा रहे हैं। अगर यही टेक्नोलॉजी अगर आपने आज अडॉप्ट नहीं करी अपने खुद के बिजनेस को चलाने के लिए, तो आप थोड़े से मुझे लगता है पीछे रह जाएंगे। तो हम आपको ये भी फैसिलिटेट करना चाह रहे हैं कि आप अपना बिजनेस को आगे बढ़ाएं, टेक्नोलॉजी को एडॉप्ट करके आगे चलें। ये पीपीसी क्यों, वाई वाई ए पीपीसी, क्योंकि हम कोई एग्जिस्टिंग एजेंट को, जैसे मैंने बताया हम इनेबल कर रहे हैं आपको टेक्नोलॉजी से, इनेबल आपको रेरा के लॉस के बारे में भी समझाएंगे, आपको सेल्स में ट्रेनिंग, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की ट्रेनिंग करेंगे, हम आपको रियल एस्टेट कैसे सेल करते हैं उसका एक आपको ट्रेनिंग दे रहे हैं, हम शायद आपसे कुछ मांग नहीं रहे मगर शायद एजुकेशन वो चीज दे भी रहे हैं, और उसमें कैसे देंगे वो संदीप जी जरूर आपको बताएंगे। आज आपको एनेबल कर रहे हैं कि आपकी जो स्किल है, आपके पास जो पावर है, आप एक बार देखते हैं हम कि एक रियल एस्टेट एजेंट किस तरह से काम करता है। एक एजेंट होता है वो एक पर्टिकुलर, देखिए वैशाली नगर का अगर रियल एस्टेट एजेंट है तो वैशाली नगर में है,
एक जगतपुरा का है तो वो जगतपुरा में है, या दिल्ली या गुड़गांव में कोई डीएलएफ फेज थ्री में अगर है तो डीएलएफ फेज थ्री का ब्रोकर है। आप एक ज्योग्राफी में काम करते हो, आप समझिए आप एक ज्योग्राफी में काम करते हो, उस ज्योग्राफी के आप बाहर जा नहीं सकते हो, क्योंकि रियल एस्टेट एजेंट का काम ये है जो ह्यूमन ड्रिवन है। आप किसी से मिलते हो, कोई चीज बताते हो, ऐसा ही होता है ना कि जब तक आप किसी को मिलोगे नहीं, उसको घर नहीं दिखाओगे, वो घर खरीदेगा क्या? क्या वो रेंट में मकान ले लेगा क्या? नहीं लेगा, क्योंकि आपका टाइम इन्वॉल्वमेंट उसमें है। तो आप एक पर्टिकुलर ज्योग्राफी लोकेशन से बाहर नहीं जा सकते, ये प्रॉब्लम है इस बिजनेस के अंदर में। मगर अगर आपको ये अपॉर्चुनिटी हम क्या देना चाह रहे हैं, आप वो ज्योग्राफिक लोकेशन में तो घूमते हो, मगर उस ज्योग्राफिक लोकेशन में सिर्फ बाइंग एंड सेलिंग होते हैं, वहां घर नहीं बनते। वहां घर भी बनते होंगे, वहां पे किसी को और सर्विसेज की भी जरूरत होगी जो मैं लिस्ट डाउन करके आपको बताऊंगा। देखिए एक रियल एस्टेट के बेसिकली ये काम में आपको पता होगा क्योंकि आप लोग इस लाइन में भी हो, एक गवर्नमेंट और रेरा कंप्लायंस कराना होता है। एक कोई प्रोजेक्ट करना चाहता है तो उसकी प्रोजेक्ट प्लानिंग, मार्केट सर्वे, एक आर्किटेक्ट की भी जरूरत पड़ती है, फिर एक इंटीरियर का भी जरूरत पड़ती है, कंस्ट्रक्शन वाले बंदे की जरूरत पड़ती है, पोर्टल एलएमएस सॉल्यूशन, आईटी सॉल्यूशन, सेल्स एंड मार्केटिंग के हेल्प मांगता है वो, ह्यूमन रिसोर्सेस ट्रेनिंग की बहुत जरूरत है। एक देखिए कोई छोटा बिल्डर या बड़ा बिल्डर है, उसने सेल्स के लड़के रखे हुए हैं, क्या आपको लगता नहीं उसको ट्रेनिंग की जरूरत पड़ेगी? क्या आपको लगता नहीं किसी भी चीज को, प्रोजेक्ट को करने में उसको सीए की, सीएस की, अकाउंटिंग की जरूरत पड़ेगी? कोई ना कोई पंगा फंसता है तो उसको लीगल की जरूरत भी है, कोई एडवाइजरी भी चाहिए, होम लोन भी चाहिए, फाइनेंस भी चाहिए, प्रोजेक्ट फाइनेंस भी चाहिए, उसके बाद में उसको फैसिलिटी मैनेजमेंट भी चाहिए होगी। मेरा कहने का मतलब इतना है दोस्तों कि अगर ये सारी चीजें आपके अगर प्लेटफॉर्म में आए और जहां पे आपके पास में, आपके हाथ में हो कि आप इसको भी मार्केट कर पाओ, ना बगैर कोई एडिशनल इन्वेस्टमेंट करते हुए, ना तो अपनी ज्योग्राफिक लोकेशन जहां से आप ऑपरेट करते हो वहां से बाहर जाके, मगर क्या उसी एरिया के अंदर ये सारे काम और होते हैं। अगर ये सारे काम आपके एक ऐप के थ्रू अगर आपको मिल जाए जो आप कर सकते हो और जिसमें आपको लगता नहीं कि आपको एडिशनल काम कर सकते हो, है तो सारे रियल एस्टेट के रिलेटेड ही। सो हम लोग ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए दे रहे हैं, ये एक आपके लिए बैंडविड्थ बना करके दे रहे हैं जहां पे ये सारे आप काम कर सको। आप लोगों के स्ट्रेंथ क्या है? आप बाजार में घूमते हो पूरे, आप इन्वेस्टर्स को आप जानते हो सर, ओनर्स को जानते हो, डेवलपर्स को जानते हो, जिसको कंस्ट्रक्शन कराना है उसके एरिया में वो आप जानते हो, किसको घर रेनोवेट कराना है उनको भी जानते हो, आपको इन्वेंट्री भी पता है कि उस एरिया के अंदर जो इन्वेंट्री है बिकने के लिए आई है या रेंट लिखने के लिए आई है। आप लोगों की वीकनेस जो अगर मैं देखूं तो उसमें आपको पूरा रियल एस्टेट का नॉलेज एक पार्ट का तो है, मगर बाकी पार्ट का नहीं है, वो हमारा काम है, हम आपको देंगे। आपके पास अपॉर्चुनिटीज है, आप अपना वर्क पोर्टफोलियो बढ़ा सकते हो, बाइंग एंड सेलिंग से हटके आप बहुत सारी चीजें जो है वो भी मार्केट कर सकते हो। आर्किटेक्चर जो मैंने आपको लिस्ट बताया था उसको भी आप मार्केट कर सकते हो, आप अपना सेम ज्योग्राफिकल लोकेशन में चीजों को मल्टीप्लाई कर सकते हो। आपके थ्रेट्स भी है, रियल एस्टेट आज लो है, मार्केट सेंटिमेंट नीचे है कोविड-19 के कारण, कंपटीशन बहुत है क्योंकि बिजनेस कम है इसलिए कंपटीशन और ज्यादा है। आपको क्या करना है? आपकी इन्वेस्टमेंट निल है, आपको इन्वेस्टमेंट कुछ नहीं डालना। आपने एक सिंपली घर ऑफिस एक ऐप है जो आपने एक प्ले स्टोर से डाउनलोड करना और उस पर रजिस्टर करना। एक हम आपको लिंक भेजेंगे प्रोटोटिपिकल का, जो लिंक को आप अपना वहां पे ऐप को आप डाउनलोड कर दोगे, प्रोडक्ट ट्रेनिंग के सेमिनार जोड़ोगे एंड यू स्टार्ट वर्किंग। सो दिस इज व्हाट इज नीडेड। अगर हम बाहर निकल नहीं पा रहे ज्यादा, तो अगर ये 4-5 स्टेप्स अगर अपन कर लेते हैं तो हमारा रीना जहां पे आप सिर्फ बाइंग एंड सेलिंग का दो बिजनेस कर रहे हो, यू हैव ए लिस्ट ऑफ 100+ बिजनेस विच यू कैन डू एक्चुअली, विच यू कैन प्रोक्योर। और बड़ी सी सिंपल सा हमने फॉर्मूला रखा हुआ है इसमें कि आप लोग कैसे काम करेंगे। ओवर ए पीरियड ऑफ दिस प्रेजेंटेशन वी विल टेल यू कि आप कैसे इसको बड़े सिंपल मेथोडोलॉजी में आप लीड कैसे जनरेट करके थ्रो कर सकते हो और आप में इसको एग्जीक्यूट कैसे कर सकते हो। हम आपको क्या ऑफर कर रहे हैं अभी? हम आपको एक ऐप दे रहे हैं विच इज एब्सोल्युटली फ्री, दिस फॉर 56,000 rupees वर्थ, बट इट इज एब्सोल्युटली फ्री फॉर यू। एक डिजिटल पोर्टफोलियो हम आपको बना के दे रहे हैं, ब्यूटिफुल डिजिटल पोर्टफोलियो, यू लव टू सी दैट। वो फॉर वन ईयर वी
फ्री अपलोड ऑफ प्रॉपर्टी इन योर पोर्टल. आप काम करते हो, आपको अगर पोर्टल के ऊपर अपने प्रॉपर्टीज अपलोड कर रहे हैं वो आप अपलोड कर लो, दैट विल बी फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर यू. फ्री एनुअल मेंबरशिप ऑफ रेरा इंडिया इन एजुकेशनल रिसोर्सेज मैनेजमेंट फेडरेशन, ये 1500 का जो आपका वो है वो हम आपको फ्री दे रहे हैं. सेल्स ट्रेनिंग, दैट विल बी फ्री. डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है डिजिटल ट्रेनिंग, डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग ऑल्सो, बिकॉज हर चीज आज डिजिटली ड्राइव हो रही है, तो उसकी भी ट्रेनिंग प्रोग्राम साथ में. लीड पैक के साथ 50% डिस्काउंट है. पर्सनलिटी डेवलपमेंट वेबिनार फ्री है. तो इन दी और पैकेज वी आर नॉट टेकिंग फ्रॉम यू एनीथिंग. मगर आप समझिए कि हम कुछ नहीं ले रहे हैं, तो हम सिर्फ आपको खामा खा नहीं जोड़ेंगे. हमको पता है कि अगर आप हमारे साथ जुड़ते हो तो आप अपने लिए भी कमाते हो, अगर आप खुद कमाओगे तो हमको भी कुछ अपना शेयर दे करके जाओगे. सो इट इज ए गिवन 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 टेक सिचुएशन. वॉट वी आर क्रिएटिंग इज द बिजनेस प्लेटफॉर्म फॉर यू. आज आप सोचिए कि Amazon, Flipkart, Snapdeal, they have grown. वो aggregators हैं. उन्हें आपके लिए एक प्लेटफॉर्म क्रिएट कर दिया लोगों को कि आप अपना प्रोडक्ट उसमें लगाओ, मैं लोगों तक पहुंचने का एक जरिया बनाता हूं. सिमिलरली हम ये कह रहे हैं कि प्रोडक्ट और सर्विसेज हमने आपके लिए लगा दिए हैं, आप लोगों तक पहुंचे हुए हो. आप इस लोगों तक पहुंचते हुए ये सर्विसेज रेफर करोगे और कहोगे कि ये मैं एक प्रीमियम प्रोटो कोलैबोरेटर हूं और मेरे पास ये सर्विसेज है, ये आप सर्विस ले सकते हो. इसी में एग्जीक्यूशन हम लोग सारा करेंगे, सुपरवाइज आप करेंगे, एंड यू अर्न योर ओन मनी. बिजनेस विच यू कैन बी, यू कैन सेंड द एंटायर पोर्टफोलियो ऑफ प्रोटोटाइपेबल, जो मैंने लिस्ट डाउन इसमें प्रोजेक्ट्स में चीजें हैं. आप लीड पैक्स और LMS बेच सकते हो बाजार में. आप डिजिटल पोर्टफोलियोज भी बेच सकते हो बाजार में. कुछ प्रोजेक्ट्स जो आपके हैं वो तो आप अपने तरफ से बेच ही सकते हो, और कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो हम आपको स्पेशल कंसीव करके, जो हमने रोल आउट करे होंगे, जो हमने अपने तरफ से अलाइन करे होंगे विद स्पेशल मार्जिन एंड इंसेंटिव्स, वो आपको देंगे. अगर आप वो बेच सकते हो आप वो बेचिए. यू कैन डू ए रेजिडेंशियल हाउस रेनोवेशन कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट ऑल्सो. और अगर आप हमारे साथ कोई पर्टिकुलर टाइम तक जुड़ते हुए रहते हो और एक पर्टिकुलरली आप बिजनेस करते हो, तो आपको ईयर बाय ईयर, मंथ बाय मंथ, यू विल हैव रॉयल्टी ऑल्सो विद अस. Because what we feel is, if you work, if you have your dedication, we have no, you know, thing in my mind, in our mind, that we should not share with you. We want to share our earnings with you and keep you happy and keep you going. Aapko hum kya denge? We certify you as a certified trained collaborator of Prototypical. Aapke paas mein ek certificate hoga. आप सोचिए कि अगर आपने अपने डिजिटल प्रोफाइल के ऊपर वो सर्टिफिकेट भी लगाया हो और जिसमें आपने बोला हुआ हो कि भैया ये सर्टिफिकेट लगा हुआ है और मैं सर्टिफाइड एक प्रोटोटाइपिकल का कोलैबोरेटर हूं, आई एम ए ट्रेंड बाय, तो आपकी एक्सेप्टेबिलिटी ज्यादा बढ़ेगी. हम आपको प्रमोट करते हैं एक तो सोशल मीडिया पार्टनर के तरह, हम आपका पेज प्रमोट करते हैं अपना प्रोटो कोलैबोरेटर के तरह. हम आपका जो आपका फेसबुक का पेज है, आपका सोशल मीडिया का पेज है, हम आपको भी प्रमोट करते हैं, आपको ट्रेन करते हैं हम सारे बिजनेसेस लाइन में. More to that, क्योंकि आपकी geographic locations हमारे पास है और आप हमारे एक premium collaborator हो, तो हमारे platform के अंदर, हमारे portal के अंदर जितनी lead generate होती है, वो leads भी हम निकाल करके आपको pass on करते हैं कि आप ये लीजिए, ये lead है, इसको जा करके convert करिए. अब lead आपको भी पता होगा, lead खरीदी जाती है, उसका एक cost होता है, मगर वो cost को नहीं लेते हुए हम आपको ये leads provide करा रहे हैं portal से. सोशल मीडिया और पोर्टल का आपको सपोर्ट मिलेगा और टॉप मैनेजमेंट सपोर्ट और ऑल द बिजनेस लाइंस. सपोज करिए जी आर्किटेक्ट है, ये आर्किटेक्ट का हमारा एक्सपर्ट है, वो आपसे कोऑर्डिनेट करेगा अगर आप वो बिजनेस लेके आते हो. अगर आप लेके आते हो इंटीरियर का, तो इंटीरियर पर्सन विल कोऑर्डिनेट विद यू. तो ऐसे हर लीगल का, मार्केटिंग, सेल्स एंड मार्केटिंग, ऐप, ये सब के एक हमारे कंसोर्टियम पार्टनर्स हैं, वही आपको हैंड ओवर करके, आपको हैंडल करके आपको सपोर्ट देंगे ताकि आपका बिजनेस ग्रो कर सके. माय सजेशन इज टर्न अराउंड द वर्ल्ड, टर्न अराउंड द वे, ऐड टेक्नोलॉजी. यू हैव टू ऐड टेक्नोलॉजी एंड स्टार्ट कोलैबोरेटिंग. नाउ आई विल रिक्वेस्ट मिस्टर तरुण कि ये जो बिजनेस है, ये बिजनेस में आपकी टेक्नोलॉजी में आपको क्या फायदा हो सकता है और इस टेक्नोलॉजी को इंटेग्रेट करके ये आगे कैसे चल सकता है. ओवर टू मिस्टर तरुण, प्लीज. थैंक यू गाइज. Good afternoon, friends.
सूर्य ग्रहण भी अब खत्म हो गया, तो पीक टाइम इज ओवर। तरुण सर आपकी आवाज नहीं आ रही है। अब ऑडिबल नाउ? यस सर प्लीज। गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। अच्छा लगा आप लोग सबने टाइम निकाला और हम लोगों के साथ बैठे। अभी हम जब रोहित जी की प्रेजेंटेशन देख रहे थे तो रोहित जी ने काफी अच्छे इनसाइट्स अपने को दिए हैं। रियल एस्टेट इंडस्ट्री में वैसे भी बहुत चेंजेस हो गए थे डीमोनेटाइजेशन के बाद से। पहला झटका जी डीमोनेटाइजेशन था, फिर GST, फिर रिसेशन, अब कोविड। थिंग्स हैव चेंज्ड। काम करने का तरीका, काम करने का नजरिया, कस्टमर का नजरिया टुवर्ड्स द सॉल्यूशन प्रोवाइडर भी काफी चेंज हो गया है। अगर हमारे को अच्छी ट्रेनिंग मिल जाती है, हमारे को अच्छी टेक्नोलॉजी सपोर्ट मिल जाता है, हमारे को अच्छी सर्विस ऑफरिंग्स मिल जाती है, तो डेफिनेटली इन टफ टाइम्स में हम लोग जो पहले काम कर रहे थे उससे ज्यादा बेहतर काम कर पाएंगे। टेक्नोलॉजी को हम रियल एस्टेट में कैसे जोड़ सकते हैं वो मैं आपको अब कुछ डिटेल में बताता हूँ। जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले रोहित जी ने बताया था, रियल एस्टेट प्रोफेशनल जितने भी हैं सब लोग किसी से पूछते हैं आप क्या काम करते हैं, तो आदमी बोलता है कि मैं प्रॉपर्टी का काम करता हूँ। प्रॉपर्टी के काम में क्या होता है, या तो मैं मकान बेचता हूँ, खरीदता हूँ, या फिर किराए पे लेता हूँ, या किराए पे दे देता हूँ। रियल एस्टेट का पूरा काम इन तीन वर्ड्स के इर्द गिर्द ही घूम रहा है, बाय सेल रेंट, बाय सेल रेंट। बट इसके आगे रियल एस्टेट बहुत बड़ा है। इसके आगे रियल एस्टेट से रिलेटेड बहुत सी सर्विसेज है जो आप, हम भाई एक साथ, हमारे एजेंट ब्रदर्स सब एक साथ कर सकते हैं और बेहतर तरीके से अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। अभी हमारे पास काम करने का जो तरीका है वो काफी कन्वेंशनल है। पहले तो यूज करा करते थे हम, कोई हमारे पास किसी ने रेफरेंस पे लीड आ गई कि हमको एक प्रॉपर्टी खरीदनी है या बेचनी है या रेंट पे देनी है या रेंट पे लेनी है, हम उनको या तो पर्चे पे लिख लेते थे या डायरी में लिख लेते थे या उसको याद में रख लेते थे, अपने ब्रेन मेमोरी में स्टोर कर लेते थे। कुछ टाइम बाद हद मार के कुछ लोगों ने, अब बहुत से लोगों ने एक्सेल भी यूज करना शुरू कर दिया, बट उससे हमारा पर्पस सॉल्व नहीं हो सकता दोस्तों। हमारे को अगर बहुत सारे कस्टमर्स को बहुत अच्छी सर्विस देनी है और अपने आप को भी इनेबल करना है कि हम भी लगातार ग्रो करते रहे, न्यू टेक्नोलॉजीज के साथ अपडेट रहते रहे, न्यू सर्विसेज अपने कस्टमर को दे पाए, तो हमारे को टेक्नोलॉजी की सपोर्ट पड़ती है। हम इन पर्ची डायरीज के भरोसे काम नहीं कर सकते। अब जब हम पर्ची और डायरी पे काम करने की कोशिश करते थे तो हमारे साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती थी, जो कस्टमर हमसे लेना चाहता है तो उसको हम भूल जाते थे। जो प्रॉपर्टी हमारे पास आ रखी है वो हमें, जिस वक्त जो कस्टमर सामने, वो प्रॉपर्टी हमें उस वक्त याद नहीं आती थी, तो प्रॉपर्टी मिसप्लेसमेंट हो जाता था। होता क्या था, कस्टमर सामने बैठा है, हमें पता पड़ा कि यार ये प्रॉपर्टी उस कस्टमर को दे सकते हैं, उस कस्टमर का कॉन्टैक्ट भी मिस हो गया। इन सब चक्करों में क्या होता था कि इवेंचुअली हमारे बिजनेस का बहुत ज्यादा नुकसान होता था। ये इम्पॉसिबल है कि हम बहुत मोटी मोटी डायरी रोज पढ़ते रहे, रोज अपने कस्टमर से बात करते रहे। कस्टमर को भी हम इरिटेट नहीं करना चाहते क्योंकि हम चाहते हैं कि कस्टमर को राइट प्रॉपर्टी ही सजेस्ट करें। आज तक उससे जो बात हुई है वो हम सारी चीज तो याद कर नहीं सकते। इन सब को हम डायरी में लिखते थे और हम, हमारा बिजनेस का लॉस होता था। करेक्ट है। हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि इन सब प्रॉब्लम्स को खत्म कर दें। सपोज करिए कि आपके जितने भी कस्टमर्स हैं आज तक के, जो मेरे भाई रियल एस्टेट में जुड़े हुए हैं, कुछ लोग 10-10 15-20 सालों से रियल एस्टेट में होंगे, वो आज से 15 साल पहले जिन कस्टमर से अपन काम करते थे उनसे हम आज भी काम करते हैं, पर वो गिनती के कस्टमर होते हैं क्योंकि बहुत सारे कस्टमर से हम टच बेस नहीं बना पाते। अगर ऐसा हो जाए कि आज तक के मेरे जितने कस्टमर्स हैं या जितने लोगों से मैं मिला वो मेरे एक ऐप में स्टोर हो जाए और मैं उनको एक ऐप ऑब्लिक सॉफ्टवेयर से उनको मैनेज कर पाऊँ, अगर ऐसा हो जाए कि उनके पूरे डेटा, उनकी जो कम्युनिकेशन मेरी आज तक हुई है वो उसके अंदर स्टोर हो जाए ऑटोमेटिकली, मुझे बहुत ज्यादा टाइप ना करना पड़े,
अगर आज तक मेरी उनसे जो कम्युनिकेशन हुई है वो भी स्टोर हो जाए तो कैसा रहे? क्या मैं अपने कस्टमर को एक बेहतर सर्विस दे पाऊंगा? ऑब्वियसली दे पाऊंगा, क्योंकि मुझे पता होगा कि मेरे लास्ट कस्टमर से कम्युनिकेशन क्या हुई है। अगर वो कम्युनिकेशन मेरी ऑटोमेटिकली मेरे पास एक फोन पे अपडेटेड मेरे को मिल जाए तो मैं बेटर परफॉर्म कर पाऊंगा। बहुत से अपन भाइयों के पास एक सेल्स टीम भी होती है, कुछ ऑर्गेनाइजेशन अपन की बड़ी हो जाती है तो अपन एक सेल्स टीम भी रख लेते हैं। हम अभी भी फोन पे फोन करके पूछते हैं उनसे कि अभी कहाँ पर है, उसका कस्टमर का क्या हुआ, उस लीड का क्या हुआ। थिंक अबाउट कि अगर एक ऐसा सॉफ्टवेयर आपको मिल जाए, एक ऐसा ऐप आपको मिल जाए आपके फोन पे, कि आप अपने टीम को अपने रूम में अपने डेस्क पे बैठ के केवल फोन से मॉनिटर कर सकते हो कि उसने किस कस्टमर से क्या बात की, कब बात हुई, आज उसकी क्या क्या मीटिंग्स है, कल उसकी क्या मीटिंग्स है, इस हफ्ते में साइट विजिट्स कितनी है। अब आपको उससे पूछने की जरूरत नहीं, यू कैन आप अपने टीम की परफॉर्मेंस अपने फोन से चेक कर सकते हैं। अगर ऐसा हो जाए तो आपको लगता है कि आपका बिजनेस और बेटर हो पाएगा? आपको अगर आप अगर देखना चाहते हो कि कस्टमर से मैं मिला, मीटिंग हो रही है मेरी, एक आज रियल एस्टेट में कभी कभी अपने ऐसा भी देखा है कि एक कस्टमर 5-5, 6-6 महीने तक अपने साथ कम्युनिकेशन में रहता है। अगर हम उसकी हिस्ट्री जानना चाहते हैं कि हमने उनको साइट विजिट कब कब कराई, मीटिंग कब कब कराई, तब क्या बात हुई थी, तो ये याद करना इम्पॉसिबल होता है। अगर ये सारी की सारी चीज़ें हमें हमारे फ़ोन पे मिल जाए बिना टाइप किए, केवल एक कुछ टिक टिक बटन दबा के, आजकल टिकटॉक तो बहुत यूज़ करते हैं लोग, कुछ टिक टिक करके बटन दबा देंगे तो अपने पूरा का पूरा बिजनेस अपने सामने आ जाए, तो उससे कितना बेहतर हो पाएगा बिजनेस। अगर हमको ये सब चीज़ें मिल जाए तो हमारा बिजनेस एक्सपोनेंशियली ग्रो करेगा, हम हमारे कस्टमर को एक बेहतर सर्विस दे पाएंगे, हम हमारी टीम को एक बेटर तरीके से मैनेज कर पाएंगे, इजंट इट? वो कैसे हो सकता है? ये पॉसिबल है जो हमने एक सॉफ्टवेयर बनाया, इजी घर ऑफिस ऐप। इजी घर ऑफिस एक सॉल्यूशन है, एक LMS भी है, उसके अंदर टीम मैनेजमेंट भी है, उसके अंदर प्रॉपर्टी मैनेजमेंट भी है और उसके अंदर टू डू लिस्ट भी है। ये इंडिया का पहला सॉफ्टवेयर है जो अपन जो आप बिल्डर आप एजेंट ब्रोकर ब्रदर्स के लिए भाइयों के लिए एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है एज ऑफ नाउ। जैसे ही आप इस ऐप को डाउनलोड करेंगे गूगल प्ले स्टोर से या फिर ऐप स्टोर से, अपना रजिस्टर करते ही आपको इसका पूरा समझ में आ जाएगा कि इसके अंदर कितने सारे फीचर्स हैं जो आपके बिजनेस को बेहतर और ज़्यादा इफेक्टिव कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करते हैं इजी घर ऑफिस को गूगल प्ले स्टोर से या फिर ऐप स्टोर से, कुछ इस तरह की स्क्रीन आपके सामने खुलती है, आप इजीली इसमें रजिस्टर कर सकते हैं अपने आप को, फेसबुक से, आपके जीमेल अकाउंट से, अपने मोबाइल नंबर से, मोबाइल नंबर पर OTP आएगा उससे रजिस्टर कर सकते हैं। जैसे रजिस्टर करोगे आपका डैशबोर्ड सामने आ जाएगा जो आपको दिन भर का सब कुछ बता देगा, आपको कि आपके पास टोटल लीड कितनी है, वहीं से आप उसको मैनेज कर सकते हो, प्रॉपर्टी मैनेज कर सकते हो, टू डू लिस्ट भी सामने है, न्यू लीड्स जो आई होंगी वो भी सामने है। इसी ऐप के अंदर मल्टीपल मेन्यूज हैं जिससे कि आप अपना पूरे के पूरे फीचर्स डिफाइन कर सकते हो। जितने आपकी लीड्स होते हैं जो बीच वाले सेक्शन में आपको दिख रही है, टोटल लीड्स आपको बिल्कुल आपके सामने नजर आ जाती है, एक एक लीड पे आप काम कर सकते हो, बीच में क्लिक करोगे आपको उसकी आज तक की पूरी हिस्ट्री नजर आ जाएगी, पिछले 6 महीने में उससे क्या काम हुआ, 1 साल में क्या काम हुआ, 1 हफ्ते में क्या काम हुआ, नेक्स्ट मीटिंग कब है, वो सब आपके सामने है आपके फोन पे जस्ट बाय क्लिक। फिल्टर ऑप्शंस, ओवरड्यू लिस्ट, एवरीथिंग इज देयर। जैसे आप डाउनलोड करेंगे आप इसको बहुत इजीली यूज कर पाएंगे। इस ऐप को जैसे ही आप यूज करना शुरू करें, अगर आपको कोई दिक्कत आती है हमारी टेक्नोलॉजी टीम इज देयर जो आपको उसमें ट्रेनिंग भी प्रोवाइड कर सकती है। किसी भी तरह के आपको डाउट्स हैं यू कैन कम बैक टू अस, हम आपको उसकी पूरी ट्रेनिंग भी देंगे, आपको गाइड करेंगे कि इसको आप कैसे और तरीके से यूज कर सकते हो। अब चूंकि ये प्रोडक्ट आपके पास है, ये सॉफ्टवेयर आपके पास है फ्री ऑफ कॉस्ट जो आप डाउनलोड कर सकते हो, यूज कर सकते हो, लेट अस ग्रो अवर बिजनेस एंड लेट अस फाइट कोविड। जैसे हमने डिमोनेटाइजेशन को हराया था फिर आगे बढ़े थे, GST आया तो भी हम नहीं रुके, अब कोविड भी हमें नहीं रोक पाएगा, हम उससे भी और आगे बढ़ेंगे और बेहतर काम करेंगे। थैंक यू वेरी मच गाइस। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर संदीप पुंज जो बताएंगे कि
ट्रेनिंग मॉड्यूल्स हमारे क्या क्या हैं प्रोटोटिपिकल के अंदर। ओवर टू यू संदीप। थैंक यू तरुण जी एंड थैंक यू रोहित। आप दोनों ने बहुत अच्छे से प्रोडक्ट और क्या क्या सर्विसेज हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं प्रोटोटिपिकल में उसके बारे में बताया। अब उसके बाद में आप लोगों को, जितने भी भाई लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनको एप्लीकेशंस क्या हैं, सॉफ्टवेयर क्या है जिससे हमारा बिजनेस या हमारा धंधा आसान हो सके, वो भी पता चल गया। अब आगे लेके चलते हैं जहाँ पर आपके पास अगर प्रोडक्ट अच्छे हैं, आपके पास सारी चीज़ें एक ऐप से मैनेज की जा सकती हैं, बावजूद इसके कुछ लोग, कुछ डीलर्स बहुत जल्दी सक्सेसफुल हो जाएंगे, कुछ मीडियोकर रह जाते हैं और कुछ फिर भी सक्सेसफुल नहीं हो पाते एक बहुत बढ़िया प्रोडक्ट होने के बाद भी। क्या आप समझ सकते हैं कि इसका क्या कारण होगा? ऐसा क्या चीज है कि एक आदमी बिजनेस में जल्दी सक्सेसफुल हो जाता है, एक काफी स्ट्रगल के बाद होता है और एक को सक्सेस मिलती नहीं? अभी अगर आप इन सारी चीजों को अगर आप ध्यान से देखें तो हमारा जो फोकस है वो है आपको ट्रेनिंग में आगे बढ़ाने का। कैन यू मूव द स्लाइड? या सो जब हम बात करते हैं किसी भी जगह पर आपके सक्सेस या फेलियर की, तो उसमें तीन चीजें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। सबसे पहली, आप खुद के बारे में, यानी अपने आप को जानना, जिन लोगों के साथ आप बिजनेस करोगे उनके बारे में जानना, और जो काम आप करना चाहते हो उसके बारे में आपके पास जानकारी होनी चाहिए। चौथी, किसी चीज की जरूरत दोस्तों इस दुनिया में है ही नहीं अगर आपको अपने काम में सक्सेसफुल होना है या एकदम आगे निकलना है। अगर आप अपने आप को समझ सकते हो, लोगों को समझ सकते हो और जो काम आप करने जा रहे हो उसको समझ सकते हो, तो आप सक्सेसफुल बहुत आसानी से हो सकते हो। हमारी ट्रेनिंग सारी की सारी इन्हीं तीन चीजों के ऊपर फोकस रहेंगी। जहां तक बात है काम की, तो काम को हम लोग डोमेन स्किल्स में गिनते हैं, यानी रियल स्टेट से रिलेटेड आपको जैसे 25 चीजें रोहित ने बताई आपको कि 25 चीजें ऐसी हैं जिनके अंदर जो चीजें आप बेच सकते हैं मार्केट में, तो उन सब की जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको देना, आपको मार्केट के लिए तैयार करना, वो डोमेन स्किल्स में आ जाता है। उसके बाद अगर आपके पास प्रोडक्ट की नॉलेज अच्छी है तो क्या आप सफल हो जाएंगे? कुछ ऐसा है जो आपको रोक सकता है? अगर आप सोचना चाहें तो आप सोच सकते हैं कि ऐसा क्या है, तो वो आपका खुद का दिमाग है। तो अगर आप अपने आप को भी मैनेज करना सीख जाएं, यानी कोई काम करने आप जा रहे हैं और आप अपने आप को ना रोकें और आप अपना काम कर सकें, तो उसको कैसे एनेबल करना है वो हम लोग आपको सेल्फ स्किल्स के अंदर बताएंगे। और तीसरी चीज, यानी कस्टमर रिलेशनशिप या मैनेजिंग पीपल, इसके अंदर आपको पीपल रिलेटेड स्किल्स दी जाएंगी जिससे कि आपका सक्सेस क्वेश्चन जो है काफी तेजी से बढ़ जाए। अभी अगर आप इस सारी चीजों की बात करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड रोहित, तो इसके अंदर हम आपको क्या क्या डिटेल्स में और क्या क्या प्रोग्राम्स देने जा रहे हैं। अब अगर आप देखेंगे डोमेन के अंदर हम आपको जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स दे रहे हैं उसके अंदर है प्रोडक्ट ट्रेनिंग, जो कि प्रोडक्ट्स और सर्विसेज जो हम लोग मार्केट करने जा रहे हैं। इसी के अंदर आपको रिलेशनशिप मैनेजमेंट की ट्रेनिंग्स आएंगी कि आपने एक बार कस्टमर बना लिया, वो कस्टमर आपके साथ लंबे समय तक कैसे रहे ताकि अगर उसको कोई भी जरूरत पड़े तो वो दूसरे के पास ना जाकर हमेशा आपके पास आए। प्रॉब्लम सॉल्विंग की ट्रेनिंग दी जाएगी। ये बहुत अहम ट्रेनिंग है दोस्तों, ये नॉर्मली कोई कंपनीज में आपको नहीं मिलेगी और इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगर आपको पैसा कमाना है तो आपको प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है लोगों की। तो अभी जैसे किसी को घर चाहिए, अगर उसको 4 BHK चाहिए और आप 3 BHK की बात कर रहे हैं तो चांसेस है कि वो आपसे छोड़कर दूसरे के पास चला जाए ये कहकर कि मुझे मेरी जरूरत को ये आदमी समझ नहीं पाया। तो प्रॉब्लम को आप तब तक सॉल्व नहीं कर सकते जब तक आप प्रॉब्लम को रिकग्नाइज नहीं करेंगे, और आप प्रॉब्लम को रिकग्नाइज तब तक नहीं कर सकते जब तक आप प्रॉब्लम को देख ना पाए। और प्रॉब्लम सही जगह पर अगर दिख जाए तो सॉल्यूशन मिलने में बिल्कुल समय नहीं लगता। मैक्सिमम लोग जो फेलियर होते हैं वो सही प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाते। तो यहाँ पर आपको हम प्रॉब्लम को ढूंढना, प्रॉब्लम को सॉल्व करना और वैल्यू एड करना कस्टमर को, वो सब सिखाएंगे ताकि आपकी कस्टमर एक्विजिशन, यानी कस्टमर आपके पास जल्दी आए, लंबे समय तक रिटेन हो और उसी कस्टमर को आप कई तरह की सर्विसेज बेच सकेंगे। सेल्फ डेवलपमेंट के अंदर आपकी पर्सनालिटी से रिलेटेड ट्रेनिंग ताकि आप एक बेहतर इंसान बन सकें,
आपका सक्सेस का माइंडसेट हो जो आपको किसी भी चीज पर रुकने ना दे, यू विल बिकम ऑलमोस्ट अनबीटेबल इन द मार्केट एंड अ स्ट्रेस फ्री लाइफ, हाउ टू लिव अ बेटर लाइफ, हाउ टू लिव अ हैप्पी लाइफ इज व्हाट वी विल ट्रेन यू। और ये सब चीजें जैसे रोहित ने कहा कि आपको ये फ्री हैं, ये वैल्यू एड्स हैं जो आपको बाहर की कंपनीज में कहीं नहीं मिलेंगी। जहां तक बात है पीपल रिलेटेड, पीपल एंड प्रोडक्ट रिलेटेड ट्रेनिंग में, उसके अंदर आपको टेक्नोलॉजी की ट्रेनिंग, सेलिंग स्किल्स की ट्रेनिंग, और सेलिंग स्किल्स की ट्रेनिंग दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ज्ञान नहीं होगा इसमें, इसमें आपकी रियल लाइफ की प्रॉब्लम्स और उनको कैसे टैकल करना है विद एग्जांपल्स, विद डेमोंस्ट्रेशंस, ताकि आप मार्केट में जब जाएं तो 10 लोगों से अगर आप मिलते हैं और आप नॉर्मली एक आदमी को कन्वर्ट करते हैं बिजनेस में, तो इन ट्रेनिंग्स के बाद आप एक की जगह 3 आदमियों को कन्वर्ट करना शुरू करेंगे, जिसका मतलब है आपका बिजनेस जो है कम से कम 3 टाइम्स ग्रो करेगा। अब सोच के देखिए कि अगर एज ए डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर आप महीने का 1 लाख कमा रहे थे और वो जंप लेकर सिर्फ 3 लाख पे पहुंच जाए, सिर्फ 3 लाख पर, और वो भी सिर्फ और सिर्फ ट्रेनिंग की वजह से, तो कितना बड़ा जंप होगा। और उसके ऊपर अगर आपको बहुत सारे प्रोडक्ट्स की रेंज मिल जाए प्रोटोटिपिकल की, और आपका काम और भी आसान हो जाए क्योंकि आपके पास एप्लीकेशन है और सॉफ्टवेयर है, तो ये बिजनेस और रेवेन्यू आपका 3 गुना की जगह 10 गुना तक जा सकता है। सो आई वुड लाइक टू वेलकम ऑल ऑफ यू टू दिस ग्रेट अपॉर्चुनिटी विच रोहित एंड तरुण जी हैज एक्सप्लेन, सुहास जी हैज टॉक्ड अबाउट, एंड द फैसिलिटीज दैट वी आर गोइंग टू ऑफर यू, द ट्रेनिंग प्रोग्राम्स दैट विल मेक यू द बेस्ट डीलर, बेस्ट बिजनेसमैन इन द मार्केट। सो दिस इज वॉट वी विल बी गिविंग यू ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। ओवर टू रोहित। Thank you so much. Thank you. Just hold on. Okay, guys. Thank you so much. Taking it on. जब आपको पता है कि ये business हम सारा आपको दे रहे हैं, am I audible? ओके ये बिजनेसेस हो रहे हैं, मगर आपने, आपके पास ये कि ऐप आ गया, ऐप आपने डाउनलोड कर लिया, उसमें अपने आपने अपने प्रॉपर्टीज डाल करके उसको मैनेज करना शुरू कर दिया, मगर मैं ये जो इतनी सारी आपको चीजें बता रहा हूँ जो आप कर सकते हो बाजार के अंदर सिर्फ बाइंग एंड सेलिंग को से हट के, वो कैसे होगा, आप उसको कैसे चलाओगे, कैसे करोगे? तो सबसे पहले इसका आप जब आपको लिंक भेजेंगे तो यू विल डाउनलोड द ऐप ऑफ प्रोटोटिपिकल इन योर हैंडसेट, जिसमें आप एक लॉगिन आईडी पासवर्ड होगा आपका, उस लॉगिन आईडी पासवर्ड से आप चलोगे, अपना रजिस्टर कराओगे, अपने आप को आप उसमें रजिस्टर होगे, रजिस्टर करने के बाद में इस तरह से आपको उसमें प्रोडक्ट, सर्विसेज और स्कीम्स, इसकी आपको ऐसी स्क्रीन दिखेगी, ऑप्शंस दिखेगा, जैसे आपने प्रोडक्ट में क्लिक किया तो आपको यहाँ पे प्रोडक्ट की लिस्ट मिलेगी, सिमिलरली आप अगर सर्विसेज को क्लिक करोगे तो आपको सर्विसेज की, जैसे आर्किटेक्चर इंटीरियर सर्विसेज की आपको लिस्ट मिलेगी। आपको क्या करना है, उसके आप नीचे देखिए एक जनरेट लीड की तरह एक जगह है जहां पे लिखा हुआ है जनरेट ए लीड। तो आप किसी भी कस्टमर को सोचिए, आप कहीं आप सोशलाइजिंग में भी बैठे हुए हो या आप अपने किसी कस्टमर के पास जा रहे हो, उसने कहा यार मेरे को एक अच्छा सा आर्किटेक्ट चाहिए, यार किसी को जानता है क्या? हाँ सर जानते हैं, मैं एक सर्टिफाइड प्रीमियम प्रोटो कोलैबोरेटर हूँ, आप बताइए आपको क्या चाहिए। तो आपने क्या करा, उनका नाम जो है ये एक यहाँ क्लिक किया जनरेट लीड में, वहां जाकर के आपने इस जगह, जस्ट ए सेकेंड आई विल जस्ट शो इट टू यू, आप ये देखिए इधर आपने नाम कस्टमर का, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, सिटी और स्टेट डाला, कुछ लिखा मैसेज और भेज दिया। हमारी जो बैकअप टीम है वो आपको फोन करेगी, आपसे कंफर्म करेगी, फिर आपके कस्टमर को फोन करेगी, उसकी नीड समझेगी और आपको वो सर्विस प्रोवाइड कराएगी। जैसे ही उसको वो सर्विस प्रोवाइड होता है और वो टास्क कंप्लीट हो जाता है, देन यू हैव योर ओन शेयर ऑफ दैट प्रॉफिट। सो दिस इज द वे, और दिस इज द वे इट विल बी हैंडल्ड। ये आपका एक मार्केटिंग स्टॉकयार्ड है। देखिए इतनी सारी चीजें आप सर्विसेस करोगे तो आपको शायद उसके क्रिएटिव की जरूरत पड़ेगी, कुछ स्कीम की जरूरत पड़ेगी। आप कहोगे कि सर मेरे को कुछ वीडियो भेज दो, मैं आगे भेजना चाहता हूँ, कुछ ऑडियो भेज दो, कुछ पीडीएफ दे दो सर, कुछ क्रिएटिव बना के दे दो।
तो ये जो मार्केटिंग स्टॉकयार्ड है, इस स्टॉकयार्ड से आप किसी भी अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज का क्रिएटिव उतार के आप उसको फॉरवर्ड कर सकते हो। आपको कतई किसी को फोन करने की जरूरत नहीं है, किसी को पूछने की जरूरत नहीं है, ये सर्विसेज यहीं पे इनेबल होगी हमारी। फिर क्या हुआ था सर, कितने एजेंट थे, ये इस तरह की क्रिएटिव्स बहुत अच्छी है। हम अगर रियल एस्टेट की बात करें और हम गब्बर को बीच में डालें तो वो कह रहा है कितने आदमी नहीं थे, कितने एजेंट थे। फिर ही बोलती है अम्मी जान कहती थी कोई भी घर छोटा नहीं होता और अपने घर से बड़ा कोई सुख नहीं होता। सो दिस इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू प्रोवाइड एंड दिस इज व्हाट यू आर गोइंग टू बी देयर। मगर ये दोनों चीज आप करोगे, मगर आपको कैसे काम करना है, व्हाट इज योर, यू विल बी रिकॉग्नाइजिंग योरसेल्फ लाइक अ राउडी राठौर व्हिच स्पीक्स अबाउट जिस घर का बोलता हूं वो घर दिलाता हूं, जिसका नहीं बोलता वो तो मैं डेफिनेटली ही दिलाता हूं। सो इट इज नॉट अबाउट जस्ट बाइंग एंड सेलिंग, प्लीज मूव अहेड इन लाइफ, मूव अहेड फ्रॉम बाइंग एंड सेलिंग। देर आर 100 and 100+ मोर सर्विसेज विच इज अवेलेबल इन रियल एस्टेट विच यू कैन एक्चुअली सेल इन द मार्केट एंड यू कैन मार्केट दैट। लेट अस गेट टूगेदर एंड लेट अस ग्रो मोर। विद दैट आई थिंक वी आर ओपन विद द क्वेश्चन एंड आंसर सेशंस। Thank you so much. We can have the questions and answers. Wonderful, wonderful dignitaries. That was a great presentation. So friends, it is a one-stop solution for all your real estate market needs. Apart from that, they are also collaborating and training you with every possible skills that would enhance your scalability attitude to do more and earn more. So over to you, the president, CEO, founders, everybody are there. Go ahead and ask questions, please. Yes, किसी का कोई question या कोई query है तो please आप अपने chat box में जाइए और raise hand पर click कर दीजिए। सभी से request है please आप अपनी contact details chat box में drop कर दें। Yes, Mr. Pawan. Pawan जी unmute कीजिए अपनी तरफ से। पे मैं एक चीज और बताना चाहूंगा आप सबको, आप एक नंबर नोट करें सारे। आई एम जस्ट राइटिंग दैट नंबर, आई एम नरेटिंग दैट नंबर, आप उसको एक बार नोट करें। 8079080790845744। And I would request the admin also please write it on the chat box so that they can note it down. 8079084574. This is the number of Mr. Harsh Shetty, who would be assisting you and coordinating with you on any behalf. If you have some joining issues or how do you move ahead or further in joining, downloading the app, moving ahead, he will be coordinating with you. Yes, questions. Yes, किसी का कोई क्वेश्चन है तो प्लीज आप अपने चैट बॉक्स में जाइए और रेज हैंड पर क्लिक कर दीजिए। सर, देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम जोधपुर। मनीष पूछ रहे हैं जोधपुर से, ही वांटेड टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द पॉसिबल सपोर्ट दैट इज रिक्वायर्ड। कैन आई हैव द क्वेश्चन रिपीटेड प्लीज। Manish from Jodhpur, he is asking, what are the supports you provide and what is the time that he has to give to the business? Okay. First is what time you have to give to the business. This business is basically in your handset. So wherever you are, tell me of a place where you go, jahan aap jaate ho aur wahan pe is tarah ki service ki zarurat nahi hogi, ya usko ghar kiraye mein nahi chadhana hoga ya dena nahi hoga, या उसको एक नया मकान नहीं खरीदना होगा, या आप सजेस्ट नहीं करोगे, या कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगा जहां पे कोई लीगल रियल एस्टेट सेक्टर का कोई काम नहीं होगा, इंटीरियर किसी को कराना होगा। जब आप उसको एक हमारे सर्विसेज को लिस्ट आउट देखोगे, देयर आर 100 सर्विसेज और वो सारे सर्विसेज आपके हैंडसेट में है। तो आपको कितना टाइम देना है, आप तो नॉर्मल अपना काम कर रहे हैं, आप लोगों से तो मिल ही रहे हो, आप उनको सिर्फ ये कह रहे हो कि ये सब सर्विसेज मेरे पास अवेलेबल है, कभी चाहिए हो तो मुझे बता देना।
अब उसका दूसरा सवाल कि आपका दूसरा सवाल कि आप हम क्या आपको सर्विसेज सपोर्ट करेंगे इसमें, हमारा जो ऐप है आपके पास में, आपने उस कस्टमर का नाम डाला, उसका नंबर डाला और एक जनरेट कर दिया लीड। ये जब जनरेट होकर के हमारे पास आएगी तो हमारा जो कस्टमर केयर ब्लॉक है वो आपसे कोऑर्डिनेट करेंगे, आपसे बात करेंगे, फिर आपसे समझ करके फिर वो उन कस्टमर से बात करेंगे। बात करने के बाद में वो जो अगर उनको आर्किटेक्चरल का कोई सपोर्ट चाहिए, काम चाहिए, तो आर्किटेक्ट की टीम उनको कॉन्टैक्ट करेगी। आपको क्या सपोर्ट चाहिए आपसे हमको वहां पे, और आपको क्या टाइम देना है, ये सारा सपोर्ट, ये सारा एग्जीक्यूशन हम लोग करेंगे। आपका काम ये रहेगा कि आप उसको सुपरवाइज करेंगे, आप उनसे बात करेंगे, आप उसको डील क्लोज कराने के लिए जो आपकी जो हेल्प चाहिए वो आप करेंगे वहां पे, रेस्ट द एग्जीक्यूटिव टीम इज गोइंग टू डू। आई होप आई हैव आंसर्ड योर क्वेरी। यस मिस्टर नायक, हेलो। यस यस सर। हाँ रवि सोनी बोल रहा हूँ सर। बोलिए रवि। हेलो। हाँ रोहित जी, मैं ये कह रहा था कि एक बात इसमें आई थी कि जो इन्वेस्टमेंट जिन्होंने शेयर्स में कर रखा है, मान लीजिए 1,00,000 रुपए का शेयर, 2,00,000 के थे, 1,00,000 के रह गए, पहले मैंने सुना था आपके उसमें। हाँ, तो वो पहले सुना था, ये तो अभी तो नहीं बताया। वो तो, प्रकाश दुग्गल जी के जो एक कंपनी है गोवर्धन हाइट्स, उसमें है। हाँ बताएं साहब। तो वो केवल गोवर्धन हाइट्स में ही एप्लीकेबल होगा या कोई और भी आपकी जो स्कीम्स होगी उसके अंदर भी होगा? देखिए फिलहाल तो अभी गोवर्धन हाइट के साथ ही है वो, और गोवर्धन हाइट की स्कीम ही है और उसी के साथ है। कोई दूसरे प्रॉपर्टी के साथ अगर ये अटैच होती है इस तरह की स्कीम तो डेफिनेटली आपको बताया जाएगा। ठीक है, थैंक यू। थैंक यू सर। लखनऊ से राजीव, ही वांट्स टू अंडरस्टैंड कि आपका इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट कितना होगा इस बिजनेस के लिए। रवि जी हैं, रवीश जी हैं, राजीव जी हैं। राजीव, हिज नेम इज राजीव, ही इज फ्रॉम लखनऊ। कैन वी हैव हिज वीडियो ऑन? राजीव जी अपना वीडियो आप ऑन कर सकते हैं। दिस वाज शेयर्ड ऑन द पर्सनल चैट सर, आई एम नॉट श्योर इफ इज देयर ऑन द चैट। ओके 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 ओके। तो इनका जो सवाल जो है कि इन्वेस्टमेंट कितना है इसमें, इसमें एक्चुअली इन्वेस्टमेंट कुछ भी नहीं है, देयर इज नो इन्वेस्टमेंट। एंड जस्ट यू जस्ट हैव टू बी एन एग्रीगेटर विद अस एंड ए पार्टनर विद अस, देयर इज एब्सोल्युटली नो मनी दैट वी आर गोइंग टू चार्ज विद यू। जब मनी नहीं है तो जीएसटी भी नहीं है, जीएसटी नहीं है तो फिर उसमें वैट वैट कुछ भी नहीं है। नो इन्वेस्टमेंट, जीरो इन्वेस्टमेंट। Thank you, Rohit ji. There is Mayank. Mr. Pawan ji, Mr. Pawan, ask your question. Mr. Pawan. Yes. Hello. हाँ पवन जी बोलिए। हाँ जी सर, एक्चुअली सर दैट्स वंडरफुल प्लेटफॉर्म एंड एक्चुअली जिस हिसाब से आप जो बता रहे हैं आपको प्रोजेक्ट आई अप्रिशिएट। सो मैंने एक्चुअली मेरा ही कुछ एक ऐसा ही आइडिया था, दैट्स वेरी वंडरफुल। तो हम लोगों ने मतलब इस हिसाब से सर पहले इस प्रोजेक्ट के ऊपर हमने काम किया था इन इंदौर, एंड आई एम आल्सो एज अ एंटरप्रेन्योर इन नेमन स्कूल ऑफ नागपुर एंड सिलेक्टेड विद द आइडियाज ऑफ द इन नेशनल नेशनल टीम ऑफ दिस विद द स्टार्टअप। सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग टू यू एंड आई आल्सो शेयर विद यू अ आइडिया व्हिच मे बी बेनिफिशियल आवर बिजनेस, राइट? सो मैं सर मतलब कुछ मेरा आइडिया है जो आप उसमें भी अपने जो आपका बिजनेस है या इवन जो अपना जो प्रोजेक्ट है उसमें आप एड कर सकते हो, जो उसमें चार चांद लगा सकता है अकॉर्डिंग टू माय पॉइंट ऑफ व्यू सर। नहीं बिल्कुल है, यू हैव द यू चेक आवर वेबसाइट, वहां पे आप कॉन्टैक्ट लिस्ट में डाल करके अपना एक क्वेरी डाल दीजिए, यहां भी डाल दीजिए, ऑफलाइन वी विल गेट बैक टू यू, वी विल गेट इन टच विद यू एंड वी कैन डिस्कस इट आउट। यू आर बेस्ड आउट ऑफ जयपुर लखनऊ? हां नहीं, मैं अभी सर जयपुर में हूं। वैसे आप सर आपका जो हेड ऑफिस है वो कहां है? हेड ऑफिस गुड़गांव में है और रीजनल ऑफिस जयपुर में। जयपुर में भी है, ओके सर। तो सर मैं इस हिसाब तभी मैं मतलब एक्चुअली मेरा क्वेश्चन था, तो मैं मतलब जो आइडिया वो मैं शेयर करना चाहता हूँ, तो मैं भी मतलब आप एक काम करिए अपना नंबर जो है वो अभी चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए। हाँ हाँ मैंने सर कर दिया सर। मिस्टर तरुण विल गेट इन टच विद यू। ओके ओके सर, नॉट एन इशू, आई विल शेयर यू। श्योर, ओके सर, थैंक यू। सो ऑन द पर्सनल चैट मयंक, ही वांट्स टू अंडरस्टैंड कैन यू, ही इज आस्किंग इफ यू कैन ब्रीफ in short how your business model can give opportunity, how much certainty can we get business without meeting people? So this is his question. Without Mayank meeting people hai, haan ji Mayank hai jo janna chahte hain ki aapka business opportunity ke bare mein, certainty ke bare mein,
और बिना किसी प्रोस्पेक्ट से मिले कैसा बिजनेस होगा इसके बारे में जानना चाहते हैं। देखिए ऐसा है कि कोई भी अगर अपने को बिजनेस करना है तो हम ऑनलाइन कर सकते हैं, ऑफलाइन कर सकते हैं, कई चीजें ऐसी होती हैं जो आपको मिलके ही करनी होती है और उसको मिलने बगैर वो काम नहीं हो सकता। फॉर एग्जांपल मैं किसी को रेफर कर दूं, फॉर एग्जांपल कि आपने अपने पास में, हमने आपको एक प्लेटफॉर्म दिया जो आप शेयर कर सकते हो लोगों के साथ में, आप ये सारे काम कर सकते हो, उनको कोई काम अगर की जरूरत पड़े तो वो आपको कॉन्टैक्ट करेंगे, आप यहाँ से लीड जनरेट करके हमारे पास थ्रो कर दोगे। देखिए किसी को आपने आपने थ्रो करा कि मेरे पास ये सारे इस लिस्ट ऑफ सर्विसेज मेरे पे करता हूँ, वो आदमी आपको कॉन्टैक्ट करेगा तो आप एक लीड जनरेट करोगे, वो हमारे पास आएगी। इवेंचुअली कोऑर्डिनेशन जो कस्टमर है और जो काम करेगा उनको तो मिलना तो पड़ेगा ही, और अगर कोई भी टास्क अगर आपको करना हो वो मिलना तो पड़ेगा। देखिए कई चीजें होती है, फॉर एग्जाम्पल अगर अपन इस कोविड के टाइम में भी कोई एसेंशियल सर्विसेज की भी अगर बात करें तो कोई डिलीवरी तो जाके करके ही आएगा ना, somebody has to do a production, आदमी तो वहां चाहिए चाहिए होंगे ना। देर आर द थिंग्स विच आर एग्जेम्प्टेड ड्यूरिंग द कोविड टाइम, एटलीस्ट वेन एवर यू वॉन्ट टू क्लोज अ डील, वॉन्ट टू क्लोज, सो डेफिनेटली यू विल हैव टू गो एंड मीट। इफ यू थिंक बाय सिटिंग एट द होम, येस यू कैन कम्युनिकेट टू द पीपल दैट यू डू ऑल दीज बिजनेसेस टूगेदर, and if they need the services you can be a bridge in between the customer and prototypical to forward the business to us. Yes, you will not have to go anywhere, magar eventually prototypical ke log ja ke to customer ko to milenge, so this process has to be followed, and once you download the app and the systems you will understand by your own self ki how does it move. Thank you so much Rohit ji. Sir, there is Ritu Raj from Delhi. He says he has joined late. He wants you to explain the model in brief once again. I would request Ritu Raj ji should type his number in the chat box, and I'm sure that our team will get back to you in person, because if we start explaining in short, the thing is very long. So it is very good not to give half information. It is always good to give complete information. So share your number. We will definitely get back to you. Thank you, Rohit ji. There is Kumar Naresh. He is pinged in a chat section. He wants to understand how can he track his query, whether his prospects are closed or follow up or not. So basically, he is questioning the MIS section. Very good. Now what will happen is there are two apps which are running parallelly. One is app is basically lead management system, LMS, and one is the service lead generator. Two different platforms are working. Dubara bol raha hu. One is lead management and another is lead generator. So once our partners will have these two apps in their system. Ek se hamara lead generate hua aur usko acknowledgement aayega through an auto mailer. कि ये हमारे पास लीड आ गया है, विद इन नेक्स्ट 24 आवर्स आवर टीम विल गेट बैक टू यू एज वेल एज द कस्टमर, राइट। जब आपसे पहले, सबसे पहले तो वो कस्टमर केयर टीम आपसे बात करेगी, फिर उसके बाद में वो कस्टमर से बात करेगी, कस्टमर की नीड हो करके तब वो चले जाएगी सीधा सिस्टम में। अगर वो इंटीरियर का सर्विस लीड है तो इंटीरियर में चले जाएगा, तो वो आपके LMS के अंदर आ जाएगा, लीड मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर आपका डिस्प्ले आ जाएगा कि बॉस दिस इज द लीड and which is under progress. तो जैसे ही वो क्लोज हो जाता है तो आपके एक इंटीमेशन आ जाती है मेल की कि ये क्लोज हो गया, और क्योंकि आपने लीड जनरेट करा है तो ऑब्वियसली आप तो इन टच बेस रहोगे, बट यस हमारा ऑटोमेटेड सिस्टम है विच विल एक्चुअली कनेक्ट विद यू कि द डील इज क्लोज्ड एंड द थिंग्स हैव स्टार्टेड, एंड दिस इज द कॉस्ट ऑफ द, वी विल, वंस द डील इज क्लोज्ड वी विल शेयर द MOU एंड द SLA एग्रीमेंट व्हिच हैज हैपेंड विद हिम टू द पर्सन, एंड द percentage of share will automatically go to the referrer, which is the our partner. Thank you, Rohit ji. एक मिनट मोहन जी, रोहित जी हमारे साथ मिस्टर मयंक जी हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, उनके दो क्वेश्चंस आए थे चैट बॉक्स में। तो मयंक जी मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आप प्लीज डायरेक्टली रोहित सर से बात कर सकते हैं, चैट बॉक्स में जाके रिप्रेजेंट करिए। रोहित जी अगर आपको मेरी आवाज आ रही है तो प्लीज आप, मिस्टर मयंक कैन यू हियर मी, आप प्लीज चैट बॉक्स में जाके रेज हैंड करके डायरेक्ट रोहित सर से क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
मिस्टर भानु मयंक जी को अनम्यूट कर दीजिए एक बार। यस मयंक जी प्लीज आप अपना क्वेश्चन पूछिए। हेलो। यस मिस्टर मयंक। सर मुझे जस्ट ये पूछना है कि जब ये जो बिजनेस मॉडल है आपका ये उनके जो रियल एस्टेट एजेंट है उन्हीं के लिए यूजफुल है कि हम कुछ प्रोफेशनल्स जो हैं सीए सीएस वो भी कुछ कर सकते हैं इसमें? सर आप लोग नहीं करोगे तो कौन करेगा? मैं अभी भी वापस जा रहा हूँ। एक आप देखिए स्क्रीन में देखिए वेलकम टू प्रोटोटिपिकल का जो पहला स्लाइड है ना उसके जो इंटरफेस है आप देखिए इसमें क्या है ये प्रीमियम प्रोटो कोलैबोरेटर ठीक है। आज इस प्लेटफॉर्म के अंदर हम इसकी बात कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए आप यहाँ पे वेपा इंडिया दिस इज द वुमेन एम्पावरमेंट एंड यूथ फॉर डेवलपमेंट। सो हमने कोई सेक्टर छोड़ा नहीं है अभी। एंड यस यू कैन डेफिनेटली कोलैबोरेट विद अस एंड स्टार्ट वर्किंग। ओके फाइन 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 ठीक है। तो एक क्या है कि पीपीसी इज एन ओवरऑल थिंग वेपा इंडिया इज द वुमेन बॉडी एंड YFD यूथ फॉर डेवलपमेंट इज फॉर द यूथ। ओके इनो सेक्शन जो है वो काम प्लेटफॉर्म जो है वो दे रहे हैं। थैंक यू मैन जी। आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज आप चैट बॉक्स में अपने कॉन्टेक्ट नंबर ड्रॉप कर दीजिएगा। आफ्टर दिस वेबिनार प्रोटोटिपिकल टीम आपको कॉन्टेक्ट करेगी। सर किसी का कोई क्वेश्चन है तो प्लीज आप अपने चैट बॉक्स में जाइए और रेज हैंड पर क्लिक कर दीजिए। नरेंद्र जी अनम्यूट कीजिए अपनी तरफ से। नरेंद्र नरुका प्लीज प्लीज रेज योर हैंड एंड आस्क योर क्वेश्चन। सर मैं ये जानना चाह रहा था कि जो प्रोटोटाइपिकल आपने दिया है हेलो तो इसमें जो भी रेवेन्यू शेयरिंग रहेगा वो कैसे मतलब रहेगा? मतलब कोई परसेंटेज है या कोई मतलब किस आधार पे आप लोग सर्कुलेट करेंगे? करेक्ट। देखिए क्या है कि आज कोई भी रियल एस्टेट का सेक्टर का कोई ऐसी कोई चीज है वो स्टैटिक नहीं है वो डायनामिक है। डायनामिक कैसे है कि सर अनम्यूट कीजिए अपनी तरफ से। एक सेकंड सम इशू बोल रहा हूं। ओके आई एम ऑडिबल नाउ? यस सर यस सर। ओके क्या है कि कोई भी चीज रियल एस्टेट के साथ में स्टैटिक नहीं है। स्टैटिक क्यों नहीं है कि कोई एक स्टैंडर्ड आर्किटेक्ट डिजाइन का एक रेट है एक मैं घर का एक स्टैटिक रेट नहीं दे सकता क्योंकि जिस तरह हर आदमी की चॉइसेस अलग अलग है उसके डिजाइन अलग है तो उसके कॉस्ट अलग है। कोई इंटीरियर का कोई स्टैटिक ऐसा कॉस्ट नहीं है ये भी वेरिएबल है ठीक है। कोई लीगल सर्विसेज का स्टैटिक नहीं है बट यस वी विल वंस यू गेट इट रजिस्टर्ड विद अस वंस यू कंप्लीट विद द ट्रेनिंग प्रोग्राम्स वी विल शेयर द शीट ऑफ द वर्क अलोंग विद द परसेंटेज व्हाट यू आर गोइंग टू गेट। कोई भी वॉल्यूम ऑफ बिजनेस के साथ में आपका एक परसेंटेज फिक्स रहेगा दैट परसेंटेज विल गेट यू विल गेट फ्रॉम दैट टोटल में से। I guess Mr. Piyush Vishwa had a question. Piyush, you can ask your question. Narendra ji, you have some more questions? Yes, sir. बोलिए। सर जो अमाउंट रहेगा वो मतलब जो अमाउंट है मान लीजिए वो वेरिएबल है वो समझ गया मैं कि वो केस टू केस वेरी करता है कि कहाँ कितना मार्जिन बन रहा है वो मार्जिन के अकॉर्डिंगली सेट होगा पर वो जो यूजर है जो इस पे पार्टिसिपेट करेगा उसको वो अमाउंट कितना टाइम में और कैसे उसको विड्रॉल होगा क्या प्रोसेस मतलब वो जो विड्रॉल प्रोसेस क्या रहेगा वो भी एक बार थोड़ा बता देते। ये प्रोसेस और पॉलिसी सारी डिफाइंड है और आप जैसे कांटेक्ट करोगे मैंने आपको एक नंबर लिखवाया था मेरे ख्याल हर्ष जी का आप अपने सारे क्वेरीज जो है और वहां से उसको रिजोल्व कर सकते हैं। बट गिव यू एन ओवरव्यू ऑफ व्हाट इज देखिए प्रोजेक्ट क्या है वो चलता रहता है। फॉर एग्जांपल मैंने कोई आर्किटेक्ट का कोई एक प्रोजेक्ट ले लिया और वो आर्किटेक्ट का जो बिल था टोटल जो उसका पैसा नेगोशिएट हुआ उसने बोला कि भाई साहब मैं 5 लाख रुपए लूंगा इस पूरा टास्क को करने के लिए फॉर एग्जांपल ठीक है जी। अब उस 5 लाख में से सपोज करो हाइपोथेटिकली ये परसेंटेज को दिमाग में बांधना मत ठीक है इट इज जस्ट एन एग्जांपल आई एम गिविंग यू। फॉर एग्जांपल 5 लाख का कॉन्ट्रैक्ट आया है
उस कॉन्ट्रैक्ट में आपका 5% का मार्जिन है, ठीक है, तो 5 लाख में 5% का मार्जिन कितना हो गया, 25,000 रुपीज, राइट। वो जो 25,000, जैसे अपने पहला रिलीज आता है हमारे पास में, अगर 2 लाख का रिलीज आता है तो उस रेशो के हिसाब से आपके पास चले जाता है जी। सेकंड रिलीज आता है उसी परसेंटेज से आपके पास चले जाता है, तीसरा रिलीज होता है उसी परसेंटेज से आपको चले जाता है। हम आपको पूरा वो टास्क खत्म करने तक का होल्ड बैक करने पे विश्वास नहीं रखते हैं, एंड वी विल नॉट डू दैट। जैसे ही प्रोराटा के हिसाब से अमाउंट आएगा उसी प्रोराटा के हिसाब से आपके पास चले जाएगा, जो टैक्सेस और जो कंप्लायंसेस के पैसे कटने वो कटने हैं। ओके ओके ठीक है सर। हाँ पीयूष विश्वास विश्वा, मिस्टर पीयूष विश्वा हैड अ क्वेश्चन। मिस्टर पीयूष प्लीज अनम्यूट कीजिए अपनी तरफ से। हाँ सर। हाँ पीयूष जी। हाँ सर, अजमेर से बोल रहा हूँ मैं। एक्चुअली मैं अभी अभी प्रॉपर्टी से जुड़े हुए मेरे को अभी लगभग अप्रोक्स 1 ईयर ही हुआ है जी। तो मेरा क्वेश्चन था कि सपोज मेरा जो काम है वो कमर्शियल डीलिंग का है और लीजिंग का जाता है, लीजिंग का रेंट। वेरी गुड वेरी गुड। और मैंने अभी अप्रोक्स 1 ईयर जुड़े हुए हुआ है, लेकिन इस 1 ईयर से मैंने अप्रोक्स 4 to 5 deals क्लोज कराई है बहुत अच्छे अच्छे लेवल पे। कितने कितने टाइम से? 1 साल में 4 to 5 deals, 2 साल सर, और 1 ईयर में 1 साल से। 1 ईयर ओके। और ब्रांडेड कंपनी यहाँ है अजमेर में जी। और मेरा क्वेश्चन ये, सपोज अगर मैं आपके थ्रू अगर कोई कमर्शियल डील क्लोज करवाता हूँ या आपके थ्रू करता हूँ, तो कमर्शियल डील का पेमेंट कैसे रहता है, या आप उसमें मेरे को क्या प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराएंगे सर, वेब सर्विसेज से? देखिए ऐसा है कि कमर्शियल डील की जो आप पीयूष जी बात कर रहे हो, कमर्शियल डील का किस तरह के, कमर्शियल डील अलग अलग तरह के होते हैं। लीजिंग की बात कर रहे हो, कमर्शियल रेंटल की बात कर रहे हो? हाँ, लीजिंग और रेंटल्स दोनों चलते हैं सर। लीजिंग और रेंटल दोनों चलते हैं, ठीक है। आप वो प्रपोजल आपको किस तरह के, देखिए अलग अलग फैक्टर्स हैं, और क्योंकि आप रेंटल को लीज के हिसाब से देखते हो, हम उसको दूसरे नजरिए से भी देखते हैं, ठीक है। तो आप ये प्रपोजल जो है वो आप ला करके बताइए, बैठिए साथ में, इसकी बात करिए, हमारे रीजनल ऑफिस भी है, नहीं तो यस वेबिनार इज देयर, वी कैन एक्चुअली डिस्कस ऑन दी वेबिनार और ऑन ए कॉन कॉल, अंडरस्टैंड दैट व्हाट यू वांट टू यू व्हाट यू कैन सर्विस अस, ठीक है। और हमारे थ्रू क्या क्या काम हो सकता है, मैं तो ये बोल रहा हूँ आपको, ये पूरा प्लेटफॉर्म इसीलिए बनाया गया है कि हम आपको रेंटल लीज से निकाल करके, रेंटल लीज तो है ही है और बाकी काम भी तो हो सकते हैं सर। अगर ये सारी चीजें आपके हाथ में होती तो शायद आपके 2 साल के अंदर में आपने ये 5 काम नहीं किए होते। आप मेरे को बता रहे होते कि मेरे साल के अंदर 50 काम करें, राइट। तो हम आपको एनेबल ज्यादा कर रहे हैं उससे, वी आर एनेबलिंग यू टू डू मोर। But yes, on this leasing front, we have our own partner, our own brand called MakeMyLease.com. They do only leasing across the North India. अच्छी सी हमारी हो सकती है। बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। Thank you, Piyush. Thank you, sir. Any other questions from the forum? Yes, Mr. Ravi. हाँ जी, hello. जी, Mr. Ravi. हाँ, वैसे सवाल का जवाब मुझे मिल ही गया था अभी नरेंद्र जी को आपने बताया उस तरह से। अच्छा जी। तो हाँ, यही है कि सभी का क्वेश्चन रहता है कि भाई हमारी रेवेन्यू कैसे जनरेट होगी जी, हमें कैसे प्राप्त होगा। तो उसका जैसे विश्वास बनता है तो कोई रोक नहीं सकता कि वो बिजनेस कितना आगे जाएगा। बिल्कुल ठीक बात सर, बिल्कुल ठीक बात है। तो ट्रांसपेरेंसी इज द फर्स्ट फैक्टर। ट्रांसपेरेंसी ऐसा है जी, ये सारे टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, जो चीज टेक्नोलॉजी ड्रिवन होती है ना तो उस पे ट्रांसपेरेंसी होती है ऑटोमेटिकली। एनी अदर क्वेश्चन? हेलो, यस, किसी का कोई क्वेश्चन है तो प्लीज आप अपने चैट बॉक्स में जाइए और रेज हैंड पर क्लिक कर दीजिए। नहीं है। आई वुड रिक्वेस्ट फॉर द क्लोजर्स, आई वुड रिक्वेस्ट मिस्टर सुभाष आर्या टू बी देयर। सर अनम्यूट कीजिए अपनी तरफ से। या सुभाष सर, या देयर,
Thank you, team. Thank you very much. The video has to be switched on, sir. Okay. You can see me all now. Okay, I can see. Yes, sir. Right. Yes, sir, please. Okay, thank you very much. And thanks for all the participants. एक वक्त पे मतलब बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म जो कि अवेलेबल कराया जा रहा है आप सब लोगों को, उसके लिए मैं कहता हूँ कि हमसे ज़्यादा, हमारी टीम से ज़्यादा आप लोगों को बधाई होनी चाहिए, क्योंकि ये आपके एग्जिस्टिंग बिजनेस, क्योंकि मैं क्वेश्चन आंसर सेशन भी देख रहा था, पूरी प्रेजेंटेशन देख रहा था, जो क्वेश्चन आपने कहा ये आपके एग्जिस्टिंग बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए एक नई चीज़ है। यानी कि अगर आपकी ऑफिस में आपसे कोई भी मिलता है और वो एक चीज बोलता है कि सर मैं सिर्फ एक फ्लैट देख रहा हूँ, तो आप उसको ये भी बता सकते हैं कि सर आप फ्लैट तो देख रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है, मैं इसके साथ साथ आपको ये सर्विसेज भी करा सकता हूँ जिसके लिए आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। तो यानी कि आपका जो इन्वेस्टमेंट ऑफ टाइम है उतना ही है जो आप कर रहे हैं, लेकिन अर्निंग स्ट्रीम्स, यानी कि अभी अगर आप या रेंटल से या कमीशन बाय सेलिंग वो करते थे, अब आप जो है उसके लिए कम से कम 10-15 काम, 20 काम, 25 काम, यानी कि 25 टोटल वर्टिकल्स, जिसमें 125 डिफरेंट वर्क्स हैं, तो वो सभी कामों में आप बिना अपने आप को जोड़े सिर्फ एक लीड पास ऑन करने से पैसा कमा सकते। आई थिंक इससे बेहतरीन मौका आगे और कभी नहीं आएगा, और मैं ये कहूँगा कि हमें आप लोगों का साथ चाहिए, और जब मैं कह रहा हूँ साथ चाहिए तो साथ तो ऑलरेडी है, इस टीम को जितना हम आगे ले जाएंगे उसमें सभी लोगों का फायदा होगा। एंड आई पर्सनली थैंक द टीम विच इज़ बिहाइंड द सीन फॉर वर्किंग डे एंड नाइट एंड कमिंग आउट विद सच अ वंडरफुल प्लेटफॉर्म, क्योंकि कोई ऐसा प्लेटफॉर्म आज तक हिंदुस्तान के आप बाहर भी अगर देखते हैं, वर्ल्ड के किसी भी जगह पर ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। आपको प्लेटफॉर्म बाइंग एंड सेलिंग के मिल जाएंगे, आपको रेंट के मिल जाएंगे, आपको डेवलपमेंट के मिल जाएंगे, आपको प्रोडक्ट्स के मिल जाएंगे, लेकिन ये प्लेटफॉर्म जो करीब 125 से ज़्यादा कामों को करने के लिए एक सिंगल क्लिक है, ऐसा कोई भी प्लेटफॉर्म कहीं भी नहीं है। Am I visible or not? Because I have received the message, start my video. Okay. So, I think Rohit, a wonderful effort. Tarun, wonderful. And Sandeep, wonderful what you have said. And on behalf of this team, I thank all of you. Hum is tarike ke programs lekar aapke paas aate rahenge. और जैसा कि रोहित ने भी और बाकी सभी ने कहा, कोविड और नो कोविड, काम हमारा आगे बढ़ेगा और आपका काम आगे बढ़ेगा, ठीक है ना। तो इसलिए आपको मतलब ये कोविड से कोई रिलेटेड क्वेरी अगर होती है तो कोई उसमें दिक्कत नहीं है, काम आगे बढ़ता चला जाएगा, बिजनेस भी बढ़ेगा। और आज की मेरे ख्याल न्यूज़ अगर आपने देखा है तो एक कंपनी है जिसने, जिसको मतलब लाइसेंस गवर्नमेंट ने दे दिया टू प्रोड्यूस दी मेडिसिन, टैबलेट्स हैं, तो आने वाले वक्त में ये सब एक सीजनल चीज़ हो जाएगी, जिसका मतलब सभी पूरे टोटल वर्ल्ड को पता है। और आप लोगों को प्रिकॉशन तो खैर रखनी है जब आप बाहर जाते हैं, बट कोविड विल नॉट, और अगर ऐसी कोई और भी आपदा कभी होती है, नहीं होनी चाहिए, आपका काम रुकेगा नहीं, क्योंकि आपका काम है प्लेटफॉर्म ऐप बेस्ड, राइट। सो थैंक यू वंस अगेन फॉर ज्वाइनिंग अस, विल सी यू सून, थैंक्स। थैंक यू सो मच थिंग, हैड अ लवली टाइम, थैंक यू सो मच, एंड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू शेयर योर कॉन्टैक्ट डिटेल्स सो दैट वी कैन गेट इन टच विद यू एंड स्टार्ट डाउनलोडिंग, थैंक यू। All right, friends, if you have further queries which were unanswered or you want to discuss with the brand which helps you in making a decision, you can contact Harsh Shetty directly
So please make a note of his number. It is 80790 84574. I repeat, it is 80790 84574. And dear friends, franchiseapply.com in the past 20 plus days has done more than 60 plus webinars. On an average, we are doing 3 webinars a day. We hope you all have enjoyed our session and it helps you in making a profitable decision. Our objective is to create a successful brand and an investor story. And for those who joined in late, you can get complete access to the webinar on your social media platform, Facebook, YouTube, and even the link is shared with you. You can get the complete details from there. All right. So thank you once again. And I hope, friends, you have enjoyed today's session. And thank you all for joining. Also, would like to heartily thank all the dignitaries today, right from the president and the CEO and the founder of the company, Prototypical and Ghar Office. So thank you once again, sir. Thank you very much. Thank you. Our next webinar is at 4 o'clock. It is in the space of education sector. The brand is Nava Vision. Looking forward to meeting you all there. Thank you. This is your host, Mohan, signing off. Okay, guys. Thank you very much for coming. Thank you. Thanks a lot, Varun sir, Harsh sir, and Rohit sir. Thank you. Thank you, everyone. Thanks a lot.